सुबह की सुनहरी रोशनी झील पर चमक रही थी। छोटा गुलाबी हिप्पो पानी में आराम कर रहा था। उसके हाथ में नारियल पानी था, फूल वाली स्ट्रॉ के साथ। अचानक हिप्पो ने पानी उछालना शुरू किया। पानी की बूंदें सूरज की किरणों में चमक उठी। वो जोर जोर से हंसते हुए गोल घूमने लगा। झील मस्ती और हलचल से भर गई। एक नीली तितली उड़ती हुई उसके पास आई। वो आकर हिप्पो की नाक पर बैठ गई। हिप्पो आंखें टेढ़ी करके उसे देखने लगा। दोनों के बीच प्यारा सा मजेदार कल बना। थोड़ी देर बाद हिप्पो पानी से बाहर आया। उसके शरीर से बूंदें नीचे टपक रही थीं। नरम घास उसके पैरों को गुदगुदा रही थी। वो उत्सुक होकर जंगल की ओर चल पड़ा। रास्ते में एक रंगीन पक्षी पेड़ पर बैठा था। हिप्पो मुस्कुराकर उसके पास रुक गया। दोनों एक दूसरे को जिज्ञासा से देखने लगे। जंगल में नई दोस्ती की शुरुआत हुई। आगे उसे पेड़ के नीचे पका आम मिला। उसने दोनों हाथों से आम को उठाया। मीठी खुशबू सूंघकर उसकी आंखें चमक उठी। वो खुशी से छोटा सा उछल पड़ा। चलते चलते उसका पैर केले के छिलके पर पड़ा। हिप्पो अचानक हवा में फिसल गया। उसके पैर ऊपर और सिर नीचे हो गया। गिरकर भी वो खुद पर हंसने लगा। एक धारा के किनारे छोटा कछुआ बैठा था। हिप्पो उसके पास चुपचाप बैठ गया। कछुआ धीरे धीरे समझदारी की बातें करने लगा। हिप्पो ध्यान से सुनकर सिर हिलाने लगा। आसमान में काले बादल घिरने लगे। पहली बारिश की बूंदें जमीन पर गिरी। हिप्पो ने चेहरे पर बूंदें महसूस की। वो खुशी से आसमान की ओर देखने लगा। बारिश तेज हुई और जंगल भीग गया। हिप्पो घूम घूम कर बारिश में नाचने लगा। पानी चारों ओर छींटे बनकर उड़ रहा था। मस्ती से उसका दिल खुशी से भर गया। बारिश रुकते ही आसमान साफ हुआ। झरने के ऊपर बड़ा इंद्रधनुष चमका। हिप्पो आश्चर्य से रंगों को देखता रहा। उसे लगा जैसे जादू सामने हो। हिप्पो ने छोटी पहाड़ी चढ़ने की ठानी। वो धीरे धीरे मेहनत से ऊपर बढ़ा। हर कदम पर वो संतुलन बनाता रहा। उसकी सांसें तेज पर हिम्मत मजबूत थी। पहाड़ी की चोटी पर वो रुक गया। नीचे फैला हरा जंगल लहरा रहा था। हवा उसके कानों को हल्के से छू रही थी। हिप्पो खुद को बहादुर महसूस कर रहा था। नीचे उतरते समय रास्ता दो भागों में बटा। हिप्पो रुककर दोनों तरफ देखने लगा। उसने सिर खुजाया और सोच में पड़ गया। उसे समझ नहीं आया कौन सा रास्ता चुने। रात होने लगी और जंगल शांत हो गया। चारों ओर छोटे छोटे जुगनू चमकने लगे। हिप्पो घास पर बैठकर उन्हें देखता रहा। जंगल जादुई रोशनी से भर गया। एक छोटा मेंढक धारा पार नहीं कर पा रहा था। वो घबराकर इधर उधर देख रहा था। हिप्पो ने उसे प्यार से अपनी पीठ पर बिठाया। धीरे से उसे दूसरी ओर छोड़ाया। सुबह पक्षियों की आवाज से उसकी आंख खुली। हल्की धूप पेड़ों के बीच से आ रही थी। हिप्पो ने लंबी अंगड़ाई लेकर खिंचाव किया। नया दिन ताजगी और ऊर्जा से भरा था। हवा से पत्ते उड़कर नीचे गिर रहे थे। हिप्पो उन्हें पकड़ने के लिए दौड़ पड़ा। वो गोल गोल घूमकर खेलता रहा। उसकी हंसी जंगल में गूंज उठी। आगे एक छोटी नदी रास्ता रोक रही थी। हिप्पो ने दूरी नापकर तैयारी की। उसने हिम्मत से लंबी छलांग लगाई। छपाक की आवाज के साथ वो पार पहुंचा। पास में कीचड़ से भरा गड्ढा चमक रहा था। हिप्पो खुद को रोक नहीं पाया। वो धप से कीचड़ में कूद गया। पूरा गंदा होकर भी वो हंसता रहा। कुछ पक्षी उसके पास फूल लेकर आए। उन्होंने उसके सिर पर फूलों का ताज रखा। हिप्पो शर्माते हुए मुस्कुराने लगा। वो खुद को खास महसूस कर रहा था। शाम को वो झील किनारे बैठ गया। सूरज नारंगी रंग में ढल रहा था। पानी में आसमान की छाया चमक रही थी। हिप्पो शांति से दृश्य देखता रहा। रात गहरी हुई और तारे दिखने लगे। हिप्पो घास पर लेटकर आसमान निहार रहा था। जुगनू आसपास छोटे सितारों जैसे चमक रहे थे। उसे रात की ठंडी हवा अच्छी लगी। थककर वो अपने घर की ओर चल पड़ा। जंगल की गुफा से हल्की रोशनी आ रही थी। अंदर सुरक्षित और आरामदायक जगह थी। हिप्पो राहत की सांस लेते हुए अंदर गया। फूलों के बिस्तर पर वो लेट गया। दिन भर की यादें उसके मन में थीं। चेहरे पर प्यारी मुस्कान फैल गई। जंगल शांत था और वो गहरी नींद सो गया।